मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू वेस्टीज वुमेन चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर के आए वेस्टीज पेस्टिल से कफ गार्ड सिरप खांसी के लिए। जो लोग खांसी से परेशान हैं, आप वेस्टीज से ये प्रोडक्ट खरीदें। कंपनी ने इसे स्टार पीवी प्रोडक्ट घोषित किया है। इसका पीवी है 2.56, इसका डीपी है 77 रुपये और ये हमें फ़ायदा पहुंचाती है रिलीफ कफ, रिलीफ नॉन प्रोडक्टिविटी, अस्थमामेटिक कफ से। और दोस्तों, इसका सेल्फ लाइफ 3 साल का होता है। अगर मैंने इससे प्रोडक्ट को यूज किया, मेरे घर भी ये प्रोडक्ट है और ये बहुत अच्छा है। आप भी यूज करें और इसका बताएं।